आवाज़ आपकी क्यों है, क्या खाते हो आप? बस मैं वही सब खाती हूँ जो आप खाते हो, बस थोड़ा सा रियाज करते हैं और थोड़ा सा मतलब पुत तेरा हेड डॉन कास तो चंगा भला हसदा सिमौन कास तो अजड़े दरवाजे विच बोर्ड चक्के खड़े आ मैं चंगी तरह जानदा आ कौन अपना रूप रंग सजाऊं मेहंदी हाथा में लगवाऊं अपना रूप रंग सजाऊं मेहंदी हाथा में लगवाऊं पायल कंगन भी मंगवाऊं फिर नीर भरण में। गजब हरियाणा मीडिया देखने वाले सारे दर्शकों ने रवि नागर की प्यार भरी राम राम। दोस्तों फिलहाल आज हम नरवाना के अंदर मौजूद है और एक बार उस साइड दिखा दे भाई घुमा के, अमित बोस नरवाना वर्ल्ड में बजाना, आज उसका जन्मदिन है और ये लड़की यहाँ पर हमने मिली है और ये बहुत अच्छी गायक भी है और हमने यहाँ पर इसके सॉन्ग सुने हैं भाई, काफ़ी अच्छा लगा तो मैंने भी ये सोचा मैं इसके बारे में जानूँ कौन है। हाँ जी नमस्ते जी। नमस्कार, सबसे पहले तो गजब हरियाणा के सभी व्यूअर्स को, सभी सब्सक्राइबर्स को मेरी हाथ जोड़कर नमस्कार। थोड़ा अपने बारे में थोड़ा बताओ, परिचय दो अपना। मेरा नाम प्रेरणा कौशिक और मैं एक सिंगर हूँ। मैं हर तरीके के गाने गाना पसंद करती हूँ, हिंदी हो, हरियाणवी हो, पंजाबी हो, भक्ति हो, नॉन भक्ति हो। तो आप उस साइड मैंने एक गाना सुना था आपका सिद्धू मूसेवाला का 295, तो सबसे पहले मैं वो सुनना चाहूँगा आपसे। बिल्कुल। 10 पुत तेरा हेड डॉन कास तो चंगा भला हसदा सिमौन कास तो अजड़े दरवाजे विच बोर्ड चक्के खड़े आ मैं चंगी तरह जानदा आ कौन कास तो कुछ इत्थे चांदी चमकाउणा चाहंदे ने कुछ ताईं फड़ थल्ले लाउणा चाहंदे ने कुछ कने आए इत्थे भुखे फेम दे नाम लेके तेरा अगे आउणा चाहंदे ने मुसीबत तां मरदा ते पैंदी रहिंदी ऐ दबी ना तू दुनिया स्वाद लैंदी ऐ नाले जड़े रास्ते ते तू तुरिया इत्थे बदनामी हाई रेट मिलूगी नित कंट्रोवर्सी करेट मिलूगी तारे मां दे नाम ते डबेट मिलूगी सच बोलेगा तो मिलू 295 जे करेगा तरक्की पुत हेट मिलूगी नित कंट्रोवर्सी करेट मिलूगी तारे मां दे नाम ते डबेट मिलूगी सच बोलेगा तो मिलू 295 जे करेगा तरक्की पुत हेट मिलूगी। वाह जी वाह, बहुत बड़ी आपकी आवाज़ है। तो आप रहने वाले कहाँ के थे? मैं हरियाणा की रहने वाली हूँ। अच्छा, कौन सी जगह की? अभी फिलहाल मैं नरवाना में ही रह रही हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आज आप यहाँ क्यों आए थे? आज मेरे भाई का जन्मदिन है इसीलिए मैं यहाँ पर आई हूँ। अच्छा अच्छा। काफ़ी सारे यूट्यूबर यहाँ पर आए हुए हैं, कैसा फील हो रहा है आपके नरवाने? बहुत अच्छा लगा मुझे, भाई से तो मेरा पर्सनल कनेक्शन है तो उनके साथ तो मैं वैसे भी रहती हूँ तो उनके साथ में तो अपना भाईचारा है बिल्कुल। बट आज यहाँ पे बाकी सभी लोग भी आए हुए हैं, सभी यूट्यूबर से भी और सभी रिपोर्टर्स से भी मिलकर बहुत अच्छा लगा। तो आपने गाने कौन कौन से गा रखे? हरियाणवी गा रखे, हिंदी गा रखे या पंजाबी गा रखे? सभी तरीके के गाने मैंने गाए हुए हैं। अच्छा, हिंदी भी, हरियाणवी। हरियाणवी सॉन्ग सुनाओ जो आपने गा रखा हो। अभी हरियाणवी में मैंने फोक सॉन्ग्स किए हैं काफ़ी सारे, तो उसमें से एक है बहुत अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है उसमें व्यूअर्स का। हर में कदे काम करना सास मेरी करवा वैसे 6 सर पक्का दरा पीसना मेरे पे पिसवा वैसे 6 सर पक्का दरा पीसना मेरे पे पिसवा वैसे। बहुत बढ़िया। ये सॉन्ग आपका आ लिया क्या आने वाला है? आ चुका है ये। आ चुका है। हाँ जी। आप अच्छा, तो ये किसके पास ये आपने रिकॉर्ड करवाया गाना? ये फौजी करमवीर ने रिकॉर्ड कराया था। अच्छा अच्छा, कैथल में? हाँ जी, कैथल में। तो और कौन कौन से आपके प्रोजेक्ट है जो बड़े प्रोजेक्ट आने वाले हैं मार्केट में? आने वाले हैं, अभी बहुत सारे कवर सॉन्ग्स आने वाले हैं और बहुत सारे आ भी चुके हैं, तो आप यूट्यूब पे जाके उन्हें सर्च कर सकते हैं। और अच्छा। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगे तो उसको शेयर भी कर सकते हैं। मेरा खुद का चैनल भी है प्रेरणा कौशिक के नाम से, म्यूजिकल कंटेंट प्रेरणा कौशिक पे है। और रिसेंटली मैंने अभी व्लॉगिंग चैनल भी शुरू किया है अपनी व्यूअर्स के साथ में पर्सनली कनेक्ट करने के लिए, तो वो प्रेरणा कौशिक व्लॉग्स के नाम से है। तो कोई आपका जो हरियाणवी गाना जो आपको सबसे अच्छा लगता हो? हरियाणवी गाना 52 गज का दामन बहुत ही ज़्यादा बिल्कुल हिट सॉन्ग है, तो मैं वही आपके लिए गा देती हूँ। अपना रूप रंग सजाऊं मेहंदी हाथा में लगवाऊं अपना रूप रंग सजाऊं मेहंदी हाथा में लगवाऊं पायल कंगन भी मंगवाऊं फिर नीर भरण में जाऊं पायल कंगन भी मंगवाऊं फिर नीर भरण में जाऊं घूंघट काना सा काढू ना कसर घालूंगी 52 गज का दामन पैर मटक चलूंगी 52 गज का दामन पैर मटक चलूंगी।
चलो जी, बहुत बहुत आपका धन्यवाद। इतनी सुरीली आवाज आपकी क्यों है, क्या खाते हो आप? बस मैं वही सब खाती हूँ जो आप खाते हो, बस थोड़ा सा रियाज करते हैं और थोड़ा सा मतलब खाने पीने का ध्यान रखते हैं। परिवार बाकी में आपको कौन सपोर्ट कर रहा है? परिवार में मेरे मम्मी पापा मुझे फुल सपोर्ट करते हैं। एक्चुअली हर कोई इतना लकी नहीं होता है, बट मैं पर्सनली अपने आप को बहुत ज़्यादा लकी मानती हूँ क्योंकि मेरे पेरेंट्स मुझे 100% फुल सपोर्ट देते हैं और बिना पेरेंट्स के सपोर्ट के एक्चुअली हम लोग कुछ नहीं होते हैं। वो क्योंकि मुझे सपोर्ट करते हैं इसीलिए मैं, एक दिन ऐसा भी आएगा कि मैं ऊंचाइयों को छूंगी। बिल्कुल बिल्कुल जी, बहुत ही सुरीली आवाज है जी इनकी। और आप देख सकते हो इसके यूट्यूब पे भी आप गाने सुन सकते हो। क्या नाम आपके यूट्यूब के चैनल? प्रेरणा कौशिक और प्रेरणा कौशिक व्लॉग्स। हाँ जी, तो भाई फिलहाल आप देखने लग रहे थे और इसी को आप सर्च करके भी देख सकते हो, इसके गाने भी सुन सकते हैं। काफ़ी सुरीली जो लड़की की आवाज़ है। फिलहाल आपने इसकी वॉइस कैसी लगी एक बार कमेंट करके जरूर बता दियो और ज़्यादा बढ़िया लगी हो तो शेयर कर दियो। जय हिंद, जय भारत।